ଦଶମ ଶ୍ରେଣୀର ମୋର ପ୍ରିୟ ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀଗଣ, ମୋର ଏଇ ନୂଆ ଭିଡ଼ିଓକୁ ତୁମ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ ଜଣାଉଛି। ମୋର ଏଇ ଭିଡ଼ିଓରେ ତୁମର ଦଶମ ଶ୍ରେଣୀ ମାଧ୍ୟମିକ ବୀଜଗଣିତ ବହିର ଦ୍ୱିତୀୟ ଅଧ୍ୟାୟ ଦ୍ୱିଘାତ ସମୀକରଣ ବା କ୍ୱାଡ୍ରାଟିକ୍ ଇକ୍ୱେସନ୍ ବିଷୟରେ ଆମେ ପଢ଼ିବା। ଦ୍ୱିଘାତ ସମୀକରଣ କ'ଣ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ଜାଣିବା। ପିଏକ୍ସ ଇଜିକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଏ ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର୍ ପ୍ଲସ୍ ବି ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ସି ଏ ନଟ୍ ଇଜିକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଜିରୋ ଗୋଟିଏ ଦ୍ୱିଘାତ ପଲିନୋମିଆଲ ବା କ୍ୱାଡ୍ରାଟିକ୍ ପଲିନୋମିଆଲ, ଯେଉଁଠାରେ ଏ ଓ ବି ଯଥାକ୍ରମେ ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର୍ ଓ ଏକ୍ସର ସହଗ ଏବଂ ସି ଏକ ଧ୍ରୁବକ ସଂଖ୍ୟା। ତାହେଲେ ଏ ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର୍ ପ୍ଲସ୍ ବି ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ସି ଗୋଟିଏ ଦ୍ୱିଘାତ ପଲିନୋମିଆଲ, ଯେଉଁଠାରେ ଏର ମୂଲ୍ୟ ଜିରୋ ହୋଇନଥିବ, ଏ ନଟ୍ ଇଜିକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଜିରୋ। କାହିଁକି ଏହାକୁ ଆମେ ଦ୍ୱିଘାତ ସମୀକରଣ ବୋଲି କହିଲେ, ଦ୍ୱିଘାତ ପଲିନୋମିଆଲ ବୋଲି କାହିଁକି କହିଲେ? ଏହି ପଲିନୋମିଆଲରେ ଅଜ୍ଞାତ ରାଶି ଏକ୍ସ ରହିଛି, ଆଉ ଅଜ୍ଞାତ ରାଶିର ଯେଉଁ ଏଇଠି ଏକ୍ସ ଅଛି, ଏହାର ଘାତ ୱାନ୍ ଆଉ ଏହାର ଘାତ ଟୁ, ତ ଅଜ୍ଞାତ ରାଶିର ସର୍ବାଧିକ ଘାତକୁ ପଲିନୋମିଆଲର ଘାତ ବୋଲି କୁହାଯାଏ। ତେଣୁ ଅଜ୍ଞାତ ରାଶି ଏକ୍ସ ଆଉ ତା ସର୍ବାଧିକ ଘାତ ଦୁଇ ଅଛି, ତେଣୁ ଏଇଟାକୁ ଆମେ ଦ୍ୱିଘାତୀ ପଲିନୋମିଆଲ ବୋଲି କହିବା। ତମେ ନବମ ଶ୍ରେଣୀରେ ପଢ଼ିଥିଲ ଗୋଟିଏ ପଲିନୋମିଆଲକୁ ପିଏକ୍ସ ପିୱାଇ ବା ପିଜେଡ୍ ଦ୍ୱାରା ସୂଚିତ କରାଯାଏ। ଏଥିରେ ଅଜ୍ଞାତ ରାଶି ଏକ୍ସ ଅଛି, ତେଣୁ ଏହାକୁ ତମେ ପିଏକ୍ସ ଦ୍ୱାରା ସୂଚିତ କରିଛ। ତ ପିଏକ୍ସ ଇଜିକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର୍ ପ୍ଲସ୍ ବି ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ସି ଏ ନଟ୍ ଇଜିକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଜିରୋ ଗୋଟିଏ ଦ୍ୱିଘାତ ପଲିନୋମିଆଲ। ଏଠାରେ ଏ ହେଉଛି ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର୍ର ସହଗ, ଆଉ ବି ହେଉଛି ଏକ୍ସର ସହଗ, ଆଉ ସି ଗୋଟିଏ ଧ୍ରୁବକ ପଦ, ଯେଉଁଠି ଏକ୍ସ ୱାଇ ଜେଡ୍ ଆଦି କୌଣସି ଅଜ୍ଞାତ ରାଶି ଗୁଣନ କରାଯାଇନଥିବ ତାକୁ ଧ୍ରୁବକ ପଦ ବୋଲି କୁହାଯାଏ। ତାହେଲେ ଆଉ ଥରେ ଦେଖ, ପିଏକ୍ସ ଇଜିକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଏ ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର୍ ପ୍ଲସ୍ ବି ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ସି ଯେଉଁଠାରେ ଏ ନଟ୍ ଇଜିକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଜିରୋ ଗୋଟିଏ ଦ୍ୱିଘାତ ପଲିନୋମିଆଲ ବା କ୍ୱାଡ୍ରାଟିକ୍ ପଲିନୋମିଆଲ, ଯେଉଁଠାରେ ଏ ହେଉଛି ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର୍ର ସହଗ, ବି ହେଉଛି ଏକ୍ସର ସହଗ, ଓ ସି ଏକ ଧ୍ରୁବକ ସଂଖ୍ୟା। ଏ ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର୍ ପ୍ଲସ୍ ବି ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ସି ନଟ୍ ଇଜିକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଜିରୋ ସରି ଏ ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର୍ ପ୍ଲସ୍ ବି ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ସି ଇଜିକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଜିରୋ, ଯେଉଁଠାରେ ଏ ନଟ୍ ଇଜିକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଜିରୋକୁ ଦ୍ୱିଘାତ ସମୀକରଣ ବା କ୍ୱାଡ୍ରାଟିକ୍ ଇକ୍ୱେସନ୍ ବୋଲି କୁହାଯାଏ। ଏ ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ବି ଇଜିକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଜିରୋ ଏ ନଟ୍ ଇଜିକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଜିରୋ ଏକ ଗୋଟିଏ ଏକଘାତୀ ସମୀକରଣ, ଏଇଟା ତୁମେ ଅଷ୍ଟମ ଶ୍ରେଣୀରେ ପଢ଼ିଥିଲ। ଏଇଟାକୁ ଆମେ କାହିଁକି ଏକଘାତୀ ସମୀକରଣ ବୋଲି କହିଲେ? ଏଥିରେ ଅଜ୍ଞାତ ରାଶି ଏକ୍ସ ଅଛି, ଆଉ ତାର ସର୍ବାଧିକ ଘାତ ଏଠି ୱାନ୍ ଅଛି, ତେଣୁ ଏଇଟା ଏକ ଏକଘାତୀ ସମୀକରଣର ସାଧାରଣ ରୂପ, ଏ ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ବି ଇଜିକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଜିରୋ ଯେଉଁଠାରେ ଏ ନଟ୍ ଇଜିକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଜିରୋ। ଏକଘାତୀ ସମୀକରଣର ଗୋଟିଏ ମାତ୍ର ବୀଜ ବା ମୂଳ ବା ସମାଧାନ ବା ରୁଟ୍ ରହିଥାଏ, ଏକଥା ତୁମେ ଅଷ୍ଟମ ଶ୍ରେଣୀରେ ଜାଣିଛ। ଗୋଟିଏ ଦ୍ୱିଘାତ ସମୀକରଣ ଦୁଇଟି ବୀଜ ଥାଏ, ଠିକ୍ ସେମିତି ତୁମେ ମନେ ରଖିବା କଥା ହେଉଛି କ'ଣ, ଏ ଗୋଟିଏ ଏନ୍ ଘାତୀ ସମୀକରଣ ଯେଉଁଟାକୁ ଏ ଏନ୍ ଏକ୍ସ ଟୁ ଦ ପାୱାର୍ ଏନ୍ ପ୍ଲସ୍ ଏ ଏନ୍ ମାଇନସ୍ ୱାନ୍ ଏକ୍ସ ଟୁ ଦ ପାୱାର୍ ଏନ୍ ମାଇନସ୍ ୱାନ୍ ପ୍ଲସ୍ ଡ୍ୟାସ୍ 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 ପ୍ଲସ୍ ଏ ୱାନ୍ ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ଏ ଜିରୋ ଇଜିକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଜିରୋ ବୋଲି ଲେଖାଯାଏ। ଗୋଟିଏ ଏନ୍ ଘାତୀ ସମୀକରଣ ଏ ଏନ୍ ଏକ୍ସ ଟୁ ଦ ପାୱାର୍ ଏନ୍ ପ୍ଲସ୍ ଏ ଏନ୍ ମାଇନସ୍ ୱାନ୍ ଏକ୍ସ ଟୁ ଦ ପାୱାର୍ ଏନ୍ ମାଇନସ୍ ୱାନ୍ ପ୍ଲସ୍ ଡ୍ୟାସ୍ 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 ପ୍ଲସ୍ ଏ ୱାନ୍ ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ଏ ଜିରୋ ଇଜିକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଜିରୋ, ଯେଉଁଠାରେ ଏ ଏନ୍ ନଟ୍ ଇଜିକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଜିରୋ ଏବଂ ଏନ୍ ବିଲଙ୍ଗ୍ସ ଟୁ ଏନ୍, ଅର୍ଥାତ୍ ଏନ୍ ଗୋଟିଏ ଗଣନା ସଂଖ୍ୟାର ଏନ୍ ସଂଖ୍ୟକ ବୀଜ ବା ମୂଳ ଅଛି। ଏହାକୁ ବୀଜଗଣିତରେ ମୌଳିକ ଉପପାଦ୍ୟ ବା ଫଣ୍ଡାମେଣ୍ଟାଲ ଥିଓରମ୍ ଅଫ୍ ଆଲଜେବ୍ରା ବୋଲି କୁହାଯାଏ। ଏହାକୁ ଯଦି ଆମେ ସର୍ଟକଟ୍ ଭାବରେ କହିଦେବା, ତାହେଲେ ଗୋଟିଏ ଏନ୍ ଘାତୀ ସମୀକରଣ ଏନ୍ ଟି ବୀଜ ବା ଏନ୍ ଟି ମୂଳ ଅଛି, ଏକଘାତୀ ସମୀକରଣ ଗୋଟିଏ ବୀଜ, ଦ୍ୱିଘାତୀ ସମୀକରଣର ଦୁଇଟି ବୀଜ, ଠିକ୍ ସେମିତି ଗୋଟିଏ ଏନ୍ ଘାତୀ ସମୀକରଣର ଏନ୍ ଟି ବୀଜ ବା ମୂଳ ରହିଥାଏ। ନବମ ଶ୍ରେଣୀରେ ଆଲୋଚିତ ଏ ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର୍ ପ୍ଲସ୍ ବି ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ସି ଇଜିକ୍ୱାଲ୍ ଜିରୋ ଏ ନଟ୍ ଇଜିକ୍ୱାଲ୍ ଜିରୋ ଦ୍ୱିଘାତ ସମୀକରଣର ସମାଧାନ ସମ୍ପର୍କିତ ଏକ ଉଦାହରଣକୁ ଦେଖ। ନବମ ଶ୍ରେଣୀରେ ତୁମେ ଦ୍ୱିଘାତ ସମୀକରଣର ସମାଧାନ କିଭଳି ଭାବରେ କରୁଥିଲ? ପଲିନୋମିଆଲଟିକୁ ଉତ୍ପାଦକରେ ବିଶ୍ଳେଷଣ କରିଦେଉଥିଲ, ତାପରେ ତା'ର ସମାଧାନ କରୁଥିଲ। ତାହେଲେ ସେଇଟା ଆମେ ବର୍ତ୍ତମାନ ମନେ ପକାଇବା। ମନେ କରାଯାଉ ଉଦାହରଣଟି ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର୍ ମାଇନସ୍ ଫାଇଭ୍ ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ସିକ୍ସ ଇଜିକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଜିରୋ, ଏଇଟାକୁ ଏଇ ପଲିନୋମିଆଲକୁ ପ୍ରଥମେ ଉତ୍ପାଦକୀକରଣ କରିବା କିଭଳି ଭାବରେ? ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର୍ ସହଗ ୱାନ୍କୁ ଏ ଧ୍ରୁବକ ସଂଖ୍ୟା ଛଅ ଦ୍ୱାରା ଗୁଣନ କରାଯାଏ, ଛଅ ଏକେ ଛଅ,
छोरो एक गले पाँच तो आमे जदि छो आउ एक करिबा गोटे प्लस आउ गोटे माइनस हो छोरो एक गले पाँच ना तेणु सिक्स एक्स माइनस वन एक्स हम तो गोटे माइनस हो तीन टा प्लस हो भली हेले हेबो नहीं तेणु छो आउ एक आमर कार्यकारी हेबो नहीं ताहले छो एक छो होची आउ का गुणन कले छो हुए दुई तीन छो तो दुई तीन छो कले आमे माइनस पाँच एक्स को माइनस टू एक्स आउ माइनस थ्री एक्स हिसाब से भांगा ताल दुईटा माइनस दुईटा प्लस हेले समाधान संभव होता है तेणु आम एथे संख्या जोड़ी दुई आउ तीन नवा छः एक छः दुई तीन छः माइनस फाइव एक्स को टू एक्स आउ थ्री एक्स हिसाब से भांगा ताल एक्स स्क्वायर को एक्स स्क्वायर रहा माइनस फाइव एक्स को लिखिले आम माइनस टू एक्स माइनस थ्री एक्स प्लस सिक्स इज इक्वल टू जीरो एक्स कमन नवा एक्स कमन ने एक्स स्क्वायर एक्स गले एक्स रहा एठू एक्स गले माइनस टू रहा एमें माइनस थ्री कमन नवा एटी एक्स रही आउ प्लस सिक्स रु माइनस थ्री कमन गले माइनस टू रही कारण माइनस इंटु प्लस माइनस थ्री एक्स माइनस इंटु माइनस प्लस थ्री इंटु टू सिक्स तेणु आमर कौन हो गला एक्स इंटु एक्स माइनस टू माइनस थ्री इंटु एक्स माइनस टू इज इक्वल टू जीरो होगा बर्तमान ये दुईट पदर एक्स माइनस टू साधारण गुण नियोग रही तेणु एक्स माइनस टू को आम कमन नहीं आसिले आमर किए रहा एक्स माइनस थ्री रहा तेणु एक्स माइनस टू इंटु एक्स माइनस थ्री इज इक्वल टू जीरो होगा इम्प्लाइज दुईट पॉलीनोमियल गुणफल जदि जीरो हुए ताले हुए तो प्रथम पॉलीनोमियल मूल्य जीरो हो पारे नतुबा द्वितीय पॉलीनोमियल मूल्य मध्य जीरो हो पारे तेणु आम एक्स माइनस टू इज इक्वल जीरो बा एक्स माइनस थ्री इज इक्वल जीरो लिखा इंग्लिश एक्स इज इक्वल टू माइनस टू राइट को गले प्लस टू बा एथिरे एक्स इज इक्वल टू माइनस थ्री राइट को गले प्लस थ्री तेणु आम यही द्विघाती समीकरण समाधान करदे उत्पादकीकरण प्रणाली एथिरे आमको दुईट मूल मिलला दुई आउ तीन अतए मूल व्यय दुई आउ तीन जदि एक्स इज इक्वल अल्फा पाई द्विघात पॉलीनोमियल ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी मान शून्य हुए तेज अल्फा को पॉलीनोमियल एक शून्य बा जीरो कहुए कौन करवा फिले एक्स मूल्य अल्फा देवा अल्फा कौन अल्फा गोटे संख्या ए बी सी जमी गोटे गोटे वास्तव संख्या ठीक सेमती अल्फा गोटे संख्या तो एक्स बदल आम अल्फा देवा आउ एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी पॉलीनोमियल मूल्य निरूपण करवा आउ से मूल्य जदि शून्य तेबे अल्फा को आम यही पॉलीनोमियल गोटे शून्य बा जीरो बोली कहवा उदाहरण तीन एक्स स्क्वायर माइनस फाइव एक्स प्लस सी पॉलीनोमियल एक शून्य बा जीरो कहीं बिले एमें एक्स जगार तीन नहीं करी जदि ये पॉलीनोमियल मूल्य निरूपण करवा पॉलीनोमियल मूल्य जीरो चलो ताहले देखिबा एक्स स्क्वायर माइनस फाइव एक्स प्लस सिक्स एक्स बदल तीन लिखिले आम पाइबा एक्स जगार तीन लेख तीन स्क्वायर माइनस फाइव इंटु एक्स जगार तीन लेख तो इंटु थ्री हो गला प्लस सिक्स इज इक्वल टू तीन स्क्वायर नौ यहाँ प्लस इंटु माइनस माइनस तीन पंचा पंद्रह प्लस सिक्स प्लस नाइन प्लस सिक्स प्लस पंद्रह तापर माइनस पंद्रह प्लस पंद्रह माइनस पंद्रह इज इक्वल टू जीरो तेणु आम कौन देखिले पिलाए एक्स बदल में आम तीन ने एक्स स्क्वायर माइनस फाइव एक्स प्लस सिक्स पॉलीनोमियल मूल्य जीरो हो जाए तेणु तीन एक्स स्क्वायर माइनस फाइव एक्स प्लस सिक्स एक शून्य बा जीरो द्विघात पॉलीनोमियल शून्य होउची संपृक्त चलराशि मान जहाँ लगे पॉलीनोमियल मान शून्य हुए तो द्विघात पॉलीनोमियल शून्य होउची संपृक्त चलराशि मान जहाँ लगे पॉलीनोमियल मान शून्य हुए तो द्विघाती पॉलीनोमियल शून्य कौन कि एथि ए जो द्विघाती पॉलीनोमियल रही है स्क्वायर माइनस फाइव एक्स प्लस सिक्स एथिरे चल राशि बा अज्ञात राशि एक्स अटे तेणु द्विघात पॉलीनोमियल शून्य होउची संपृक्त चल राशि बा अज्ञात राशि मान जहाँ लगे पॉलीनोमियल मान शून्य हुए यही शून्य को पॉलीनोमियल सह संपृक्त समीकरण एक मूल बा रूट कहुए यही शून्य को ये पॉलीनोमियल आम शून्य है तीन यही शून्य को पॉलीनोमियल सह संपृक्त समीकरण पॉलीनोमियल सहित संपृक्त समीकरण एक्स स्क्वायर माइनस फाइव एक्स प्लस सिक्स इज इक्वल टू जीरो पॉलीनोमियल सह संपृक्त समीकरण गोटे मूल बोली कहुए यह अध्याय पूर्ण वर्ग में परिणत कर समाधान करने प्रणाली अवलंबन द्विघात समीकरण मूल निर्णय किपरि हुए आलोचना करवा किंतु ए भिडियो नुह यार परवर्ती भिडियो द्रष्टव्य प्रत्येक द्विघात पॉलीनोमियल एक द्विघात समीकरण सह संपृक्त अटे देख ये गोटे द्विघात पॉलीनोमियल अच्छी
एक्स स्क्वायर माइनस फाइव एक्स प्लस सिक्स इज इक्वल टू एटा जदि इज इक्वल टू जीरो करवा तेल से गोटे द्विघात समीकरण हो तेणु प्रत्येक द्विघात पॉलिनोमियल एक द्विघात समीकरण सह संपुक्त अटे। उदाहरण ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी एक द्विघात पॉलिनोमियल यही पॉलिनोमियल टी एक द्विघात समीकरण सहित संपुक्त सेटा हूँ ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी इज इक्वल टू जीरो तेणु ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी द्विघात पॉलिनोमियल टी ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी इज इक्वल जीरो द्विघात समीकरण सह संपुक्त। तो पिलाए एटा जेहेतु आमर द्वितीय अध्यायर प्रथम वीडियो ए वीडियो को भल कर मन देकरी देखिबो खातारे लेखिबो आउ मोबाइल रे फोटो उठेकी एहाकु तमे ग्रुप रे पोस्ट करिबो। धन्यवाद पिले पाठ पढ़ा जारी रखा।